हाय, मैं हूं सरफराज आलम। पिछले वीडियो में हम लोग जाने थे हियरिंग लॉस जानने के लिए ऑडियोमेट्री टेस्ट करना जरूरी है। उसके साथ और भी दो टेस्ट करना जरूरी है। एक स्पीच ऑडियोमेट्री, जिसमें आप जान पाएंगे जितनी बातें आप सुन रहे हैं उसमें से कितना बातें आप समझ पा रहे हैं। और एक स्पीच इन नॉइज, जिसमें आप जान पाएंगे कि नॉइज के बीच में कितने बातें आप समझ पा रहे हैं। आप अगर कहीं से हियरिंग एड ले रहे हैं तो जरूर ये एश्योर करें कि ये तीनों टेस्ट आपका कंप्लीट हुआ है कि नहीं, क्योंकि हियरिंग एड फिटिंग के लिए ये तीनों टेस्ट बहुत जरूरी है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।